नागपुर में मौसम अपना अलग ही रंग दिखा रहा है। 2020 में मानो साल भर बारिश का ही मौसम था। वही कई सालों बाद इस बार नागपुर में ठंड वाला मौसम बिल्कुल ना के बराबर रहा और नागपुर वासियों के लिए गर्मी का मौसम साल की शुरुआत में ही शुरू हुआ। फरवरी में तापमान 39 डिग्री तक गया, पर अब ग्लोबल वार्मिंग की वजह से मौसम बदल रहा है। शहर और आसपास के इलाकों में जोरदार गरज के साथ बारिश होने की चेतावनी मौसम विभाग ने दी है। साथ ही उसने ये भी कहा है कि कुछ जगह पर ओले भी गिर सकते हैं। इस दौरान 30 से 40 किलोमीटर की स्पीड के साथ हवाएं चल सकती है और इस मौसम से फसलों पर भी बुरा असर हो सकता है।